Deputy Governor, Ms. Kamal Sahiba, MNAs, parliamentarians, dignitaries, distinguished friends, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It gives me immense pleasure to be here on an issue which is very dear to my heart. It's been continuously pushed by my wife all the time to make sure that Pakistan also comes into the mainstream where our women are as economically important in the fields as men are. Thank you, Bakar Sahab, for your continuous cooperation in things which are close to my heart. I think the banking industry and you have worked very well on people with different abilities, special people, and I'm glad to tell you that compared to all other institutions where I'm pushing these ideas, I think the banking industry has participated very well and shown great progress in the last year or two. So it's because of your leadership, Dr. Raza Bakar Sahib. And thank you also for speaking in English. So you have catered to our English understanding audience, and it gives me the flexibility to move over into Urdu, where I'm more comfortable communicating my ideas. And because I also personally feel that there are motivations which I need to share with the people of Pakistan, who mostly understand Urdu. So with your permissions, I would shift over to Urdu with, of course, a mixture of English words where you will probably understand the flow of my thoughts. So, khwateen o hazrat, main ye samajhta hoon ke women empowerment ka jo mamla hai, wo bagair financial or digital empowerment ke ho nahi sakta. Sirf ye kehna ke aurat ko humne empower kar diya, bagair rupay ke, bagair jayadat ke, iska imkan nahi hai. To lehaza, اور میری تاریخ اور اسلام کی تاریخ کہاں سے شروع ہوتی ہے وہ وہاں سے شروع ہوتی ہے جب قرآن کی سورہ نساء کے اندر عورتوں کی وراثت کے اعتبار سے بڑا کلیئر انڈیکیشن آیا اور اگر دنیا کی آپ تاریخ دیکھیں گے تو وہ پہلا موقع تھا میں پوری دنیا کی تاریخ سے واقف ہوں 20ویں صدی کے شروعات تک برٹش انگلینڈ کے اندر عورت کی وراثت نہیں تھی اور یہ تھا کہ اگر اس نے کوئی چیز کما بھی لی شادی کے دوران وہ بھی اس کے میاں کی ملکیت ہے اور اس کی زمین اگر کوئی اس نے بنا بھی لی تو وہ بھی اس کے میاں کی ملکیت ہے اور ہمارا قانون تو اتنا پرانا ہے مگر ہوا کیا ہوا یہ کہ معاشرے کی ضروریات کے حوالے سے اور مثال کے طور پر جب فزیکل لیبر ایک بڑی اہمیت رکھتا تھا تو اس میں مضبوط آدمی کی اہمیت تھی طاقتور آدمی کی جنگوں کے اندر طاقتور لوگوں کی اہمیت تھی تو وہ ایک پیراڈائم شفٹ آج کی دنیا میں بھی آ رہا ہے کہ فزیکل طاقت کی اہمیت کم ہوتی جا رہی ہے جو ہمارے ان پڑھ لوگ ہیں ان کو ہم سکلز دے رہے ہیں کہ وہ را لیبر سے ہٹ کر سکلز پر آ جائیں اور را لیبر جو ہے وہ پھر مشینز کے ہاتھ میں آ جاتی ہے تو نتیجہ یہ ہے کہ جیسے دنیا کی ضروریات بدل گئیں جب سیڑھی کی ضرورت تھی تو سیڑھی کی ضرورت ہے جب خود ہی ایلیویٹرز کی چیزیں موجود ہو جائیں گے تو سیڑھی کی ضرورت نہیں ہوگی تو یہ ایک پیراڈائم شفٹ الگ سے آ رہا ہے جس کے اندر عورت کا انٹلیکٹ جب انٹلیکٹ کی اہمیت ہو گئی تو دماغ جو ہے وہ سب کا یکساں ہے تو لہٰذا اس شفٹ کو کلچر نے بڑی مشکل سے اڈاپٹ کیا ہے اور ایک سٹریس ہوا معاشرے کے اندر اور میں جب یہ گفتگو کرتا ہوں تو مجھے برٹرن رسل کی ایک کتاب یاد آتی ہے وومن اینڈ مورلز ان سوسائٹی سے میرا خیال سے 60 کی دہائی کے اندر میں نے پڑھی بھی تھی اور 60 کی دہائی کے اندر وہ ریلیز بھی ہوئی تھی تو اس نے جب یہ پریڈکٹ کیا تھا کہ جیسے جیسے عورت اپنے پیروں پر کھڑی ہوگی تو شادی کا انسٹیٹیوشن بھی چیلنج ہو جائے گا تو لہٰذا وہ لوگ جو اپنے شادی کے انسٹیٹیوشن کو سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک وارننگ تھی کہ عورت جب فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوگی تو اس کا مطلب جب اس کو ایکسپلوئٹ نہیں کیا جا سکے گا تو وہ پھر سٹریس میں آ جائے گا وہ انسٹیٹیوشن جہاں ایکسپلوئٹیشن اب تک تاریخی طور پر ہو رہا تھا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عورت کی فائنینشل انکلوژن مالی شمولیت بے انتہا ضروری ہے
और अकाउंट को सिर्फ एक टूल समझें, एक औजार समझें। अकाउंट बताते खुद एक, वो सिर्फ एक रास्ता है जिसके ऊपर कोई चलकर कोई कारोबार करना चाहे, चलकर कोई काम करना चाहे तो उसके लिए आसानी हो जाती है। जैसे टेलीफोन एक टूल है, टेलीफोन बताते खुद प्रोडक्टिव नहीं है। टेलीफोन ये आसानी पैदा कर देता है कि मैं आपसे फौरन रابطہ कर लूँ और आपके साथ वो आइडिया शेयर कर लूँ जो डेवलपमेंट के अंदर, हमारी कम्युनिकेशन के अंदर बेइंतहा ज़रूरी है। अच्छा, मगर इस टूल के एतबार से कुछ फिगर्स का पहले मैं ज़िक्र कर लूँ। आपने ज़िक्र किया इस बात का, एक तो मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि औरत के लिए आसानियाँ कैसे कैसे पैदा होंगी, और ख्वाजा साहब ने बड़े अच्छी तरह से बताया कि एक एम्प्लॉयर को क्या चीज़ें करने की ज़रूरत है कि औरत आराम से आए और एम्प्लॉयमेंट भी तलाश करे और माशरे के अंदर सिक्योरिटी भी महसूस करे। मैं और समीना अलवी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर एक स्कूल था, गवर्नमेंट का स्कूल हजरत कॉलोनी में, जिसकी मिसाल मैं इस वजह से देता हूँ कि ये माशरे के अंदर कैफियत है। इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो है उन चीज़ों को सब्सटेंशली आप समझेंगे तो दुनिया को भी समझ आएगी कि ये अचानक स्विच ऑन करके नहीं होगा। हम एक स्कूल था, गवर्नमेंट स्कूल, जो आठवीं तक था लड़कियों का। अच्छा, आठवीं के बाद कोई मैट्रिक तक उस पूरी कॉलोनी में कोई स्कूल नहीं था, तो पता ये चला कि सारी लड़कियां घर बैठ जाती हैं, माँ बाप उनको फिर को एजुकेशन में या किसी और स्कूल, स्कूल रेलवे लाइन के पार था, जो लोग कराची से वाकिफ़ हैं, हजरत कॉलोनी रेलवे लाइन के इस तरफ है और सारे बैंकर्स के बैंक्स उस तरफ हैं रेलवे लाइन के, तो एक एलीट एरिया बिल्कुल करीब में है और उधर बड़े अच्छे अच्छे स्कूल्स हैं, मगर वहाँ की आबादी अपनी लड़कियों को अक्रॉस भेजना नहीं चाहती थी। जो ख्वाजा साहब आपने अपनी इंडस्ट्री की बात की, उसमें वो सिक्योरिटी का अहतमाम अगर हो जाए, फ़र्ज़ करो ये सिक्योरिटी का इंतज़ाम हो जाए कि उनकी ट्रांसपोर्ट बिल्कुल सिक्योर अंदाज से उनको ले जाए, तो शायद माशरे में वो एक्सेप्ट कर लें। तो हमने कोशिश कर वो एट्थ वाले स्कूल को पहले मैट्रिक किया, फिर मैट्रिक से इंटरमीडिएट तक ले गए ताकि लड़कियों की एजुकेशन हो जाए। यह है सेंसिटिविटीज माशरे की, इसको अगर आप हैंडल कर लें, इससे बहस नहीं करें, दे विल चेंज विद टाइम, इसको हैंडल कर लें। अब मिसाल के तौर पर अब सारी दुनिया ये देख रही है कि अफगानिस्तान में क्या होगा, दूरबीन तक देख लगा कर वो देख रही है कि क्या होगा। अच्छा, पिछले 18 साल के अंदर तो कुछ नहीं कर सके, मगर अब क्या होगा। तो तालिबान ने एक बात कही है जो मैं ऐसा समझता हूँ खुश आयंद है, उन्होंने कहा जी औरतों की तालीम के अंदर हम बिलीव करते हैं, सेग्रीगेशन कर लो, चादर लगा लो, मर्द अगर पढ़ा रहा हो तो चादर लगा लो, अगर और औरत पढ़ा रही है तो बहुत अच्छा, तो लेट देम वर्क ऑन इट। तो इसी तरह से पाकिस्तानी माशरे के अंदर भी आपने जो अहतमाम किया वो औरत की सिक्योरिटी का ज़्यादा अहतमाम कर लिया इंडस्ट्री के अंदर, तो औरतें आईं। अब कोई कहे कि नहीं मर्दों की सिक्योरिटी भी ऐसे ही करो, मगर अगर औरत को इनक्रेज करना है सेफ सोसाइटी के अंदर, उसके माँ बाप महसूस करें कि नहीं दिस ये सिक्योर कैफियत है, इसमें मैं अपनी बच्चियों को भेज सकता हूँ, कौन बाप और कौन माँ यहाँ बैठा हुआ है जो इसका एहतमाम नहीं करेगा। आई इन माई फैमिली ऑलवेज सिक्योर द फैक्ट कि बच्चियाँ हमारी जो तालीम के लिए जाएँ तो सिक्योर जाएँ। दिस लेडी ड्रोव 5 miles to drop them, came back when we had a single car, came back, drove me to the office, came back, went to pick up the girls, came back and then went to pick me up. Kaun family sacrifice nahi karti aisa, sab karte hain just to ensure the security of their children. Acha to lehaza yahi gareeb aadmi ke liye bhi security ka ehtimam kare. To ye main samajhta hu ke maashre ko samajhte hue hame ye sare kaam usi aitbaar se karne chahiye. कुछ लोग माशरे को भी बदलना चाहते हैं, वो बदलते रहे, दैट वर्क इज़ ऑल्सो एसेंशियल। पूरा माशरा बदलना चाहिए ना, सिर्फ पुलिस तो बहुत बाद में आती है, ये हमारा दोस्त शहजाद रॉय बैठा हुआ है, ये बड़ा अच्छे काम करता है कि टच के एतबार से एहतियात की जाए, स्कूलों के अंदर बच्चों को सिखाया जाए, और पूरा माशरा तो तरबियत माशरे की भी तो ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर जो वाकया मीनारे पाकिस्तान पर हुआ, उसमें मुझे ये अफसोस हुआ कि लोग वीडियोस लेते रहे, वहाँ लोगों ने खुद नहीं रोका। इसी तो द होल सोसाइटी हैज़ टू लर्न टू प्रोवाइड वुमन द स्पेस विच इज़ नीडेड फॉर सिक्योरिटी। हजरत, मैंने कल 2-4 दिन पहले पार्लियामेंट्री
पार्लियामेंट से खिताब बात करते हुए मैंने ये बात रखी और अचानक मुझे एक वाकया याद आया विच इज़ कोटेबल, मैं उसका एक हिस्सा भूल गया था पार्लियामेंट में। वो ये था कि हज़रत उमर से किसी ने पूछा कि औरत की सिक्योरिटी के एतबार से व्हाट डू यू एनविजन। उन्होंने कहा कि कोई औरत जेवर से लदी हुई यमन से चले, एंड आई फॉरगॉट डेस्टिनेशन उस वहाँ पर पार्लियामेंट में, यमन से चले और अजम तक जाए, रात को अंधेरे में सफ़र करे, मगर उसको ये ख़तरा ना हो कि उसकी सिक्योरिटी ख़तरे में है। रिमार्केबल, है ना, इससे बेहतर कॉन्सेप्ट नहीं हो सकता। इसका मतलब ये ज़रूरत नई नहीं है, ये ज़रूरत बहुत पुरानी है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबे में कहा कि औरत का ख्याल रखो, है? तो ये रिक्वायरमेंट ऑफ सोसाइटी कि औरत को मुकाम मिलना चाहिए, दैट इज़ समथिंग विच हैज़ ऑलवेज एग्जिस्टेड, एंड ख़ास तौर पर मुसलमान ममालिक के, आपने फिगर्स बताए बाकर साहब, रिमार्केबल। आई वॉज वेरी सरप्राइज कि हम क्यों पीछे रह गए हैं। समझ में नहीं आई बात कि कहीं 70% भी मुसलमान ममालिक की बात है, कहीं 90% और हम पीछे रह गए। अच्छा, मगर मैं आपके फिगर्स के हवाले से 2-3 मशवरे आपको देना चाहता हूँ। आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, बट गोल्स के एतबार से मेरा भी दिमाग चलता है कि गोल्स क्या होने चाहिए। आपने फरमाया कि ख्वातीन के अकाउंट्स जो हैं वो 18 मिलियन से 20 मिलियन इज़ योर टारगेट नाउ, ठीक है जी, यही फरमाया ना, 20 मिलियन शुड बी योर टारगेट के 2023 तक इतने अकाउंट्स खुल जाएं। मैंने आपसे ये पूछा कि फ़िलहाल अकाउंट्स कितने हैं, तो आपने कहा 18, तो दिस इज़ अ गुड इंक्रीज़, वर्क ऑन इट, क्योंकि दिस इज़ एन एफर्ट। मगर मैं काफ़ी दिनों से, बाकर साहब गवाह हैं इस बात के, काफ़ी दिनों से ये बात कह रहा हूँ कि एहसास डिस्पर्समेंट जो होता है, जो अक्सरियत सिर्फ औरतों को जाता है, एहसास डिस्पर्समेंट 1,70,00,000 औरतों को गया तकरीबन। अच्छा, दैट इज़ अ कैश ट्रांसफ़र, दैट गोज इन द फॉर्म ऑफ कैश टू एवरी वुमन। लाइनें लगती हैं, वो 500 रुपये टैक्सी कर जाती है, जैसी वो कैश लेकर घर जाती है तो उसका मियाँ कहता है कि 500 रुपये मुझे दो, 2,000 रुपये मुझे दो, भाई कहता है, बेटा कहता है, तो शी डज नॉट हैव कंट्रोल। तो मुमकिन है, हम ये बात सजेस्ट कर रहे हैं कि मुमकिन है कि अगर उसके अकाउंट में चले जाएं तो कुछ दिन तो सिक्योर रहेंगे, इट विल बी इन हर कंट्रोल, डजंट हैव कैश, यू नो, सो शी कैन पोस्टपोन समबडीज क्लेम के भाई कुछ दिन ठहर जाओ मैं बाद में करूँगी। इसी तरह से पाकिस्तान में बड़ा अच्छे 2-3 कवानीन पास हुए जिसके अंदर वुमेंस प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट 2020 है, और मुझे बड़ी खुशी हुई, एंड लेट मी गिव क्रेडिट टू द बलूचिस्तान जुडिशरी कि उन्होंने फैसला ये किया कि औरत जिसका शौहर या बाप अगर उसकी वो मर जाए तो वो हिबा नहीं कर सकती, गिफ्ट नहीं कर सकती, द प्रॉपर्टी हैज़ टू बी ट्रांसफर्ड टू द वुमन फर्स्ट बिफोर शी इज़ रेडी टू गिफ्ट इट और बिकॉज शी इज़ अलाउड टू गिफ्ट इट। कम से कम उसका कंट्रोल तो आए ना किसी चीज़ पर। अच्छा, ये बड़े आउटस्टैंडिंग स्टेप्स हैं पाकिस्तान के हवाले से। देयर इज़ अ जेंटलमैन, अ फ्रेंड ऑफ माइंड फ्रॉम टूनिशिया, वर्किंग इन एन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, ही मैंशन कि जी हमारे यहाँ कैश दे देते हैं, प्रॉपर्टी नहीं देते औरत को। तो देखो, एम्पावरमेंट तो जब होगा जब वो औरत अपना पैसा और अपनी जायदाद पर कंट्रोल कर सके, और वो एम्पावरमेंट मेरे ख्याल से बैंक्स आप कर रहे हैं। और अगर एहसास के हवाले से, यू नो बाकर साहब, आई एम बीन परसुइंग दैट, कि अगर एहसास के डिसबर्समेंट अकाउंट्स में हो और कंडीशनल हो जाएगा और 3 महीने लगेंगे, 6 महीने लगेंगे उन सारी औरतों के अकाउंट खुलने के लिए, तो फ्रॉम 2 मिलियन एहसास डिसबर्समेंट अगर 1,60,00,000 का है तो 2 करोड़ अकाउंट या 1,80,00,000 अकाउंट अभी हैं, एंड मोस्ट ऑफ दीज वुमेन डोंट हैव अकाउंट्स, तो यू जंप, यू हैव अ क्वांटम जंप, रादर देन 20,00,000 अकाउंट खोलें, आपको 1.5 करोड़ अकाउंट मिलेंगे। तो प्लीज़ आई विल हेल्प यू, आई विल वर्क ऑन दैट। अगर कोई डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस पाकिस्तान के हैं जिसके अंदर इस चीज़ को मोबिलाइज करने की ज़रूरत है, तो आई थिंक आई मस्ट हेल्प यू इन दैट। तो सेफ्टी ऑफ एनवायरमेंट, हरासमेंट से बेहतरी पैदा करें कि हरास ना हो खातून, और बड़ा अहम है, इसके बगैर कोई प्रॉस्पेक्ट नहीं बनेगा पाकिस्तान के अंदर कि किस तरह से औरत को काम पर हम वेलकम करें।
जीडीपी पर बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा। एक तो वैसे ही डिजिटलाइजेशन से जीडीपी पर फर्क पड़ता है, मुख्तलिफ फिगर्स हैं कि 2% फर्क पड़ेगा या जितना पड़ेगा। औरत के इंक्लूजन से मैं समझता हूँ बड़ा सिग्निफिकेंट फर्क पड़ेगा मईशत के अंदर। देखिए ये भी दुनिया से आपको पता चल रहा है, यू डोंट हैव टू री इन्वेंट द व्हील, दुनिया से आपको पता चल रहा है कि औरत इज़ अ मोर रिलायबल होल्डर ऑफ फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स, चाहे स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस एंटरप्राइजेस के लोन उसको दिए जाएं। तो दुनिया के अंदर शी हैज़ शोन, पर्टिकुलरली इन आर रीजन शी हैज़ शोन, इन बांग्लादेश एंड एल्सवेयर, इवन इन पाकिस्तान शी हैज़ शोन कि शी इज़ मोर रिस्पॉन्सिबल देन द मैन। तो ये अच्छी बात है इसको, और जैसे आपने खुद भी बताया कि वो आपकी प्रोडक्ट्स जो हैं वो इंडोनेशिया के अंदर द वुमेन एडवर्टाइज दोज प्रोडक्ट्स बेटर एंड द प्रोडक्ट्स फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स वर सोल्ड बेटर। तो मैं तो बहुत ही खुश हूँ इस बात पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की कंट्रीब्यूशंस के हवाले से। ये चीज़ें इमीडिएट फाइनेंशियल रिटर्न शायद ना दें, बट दिस इज़ एन इन्वेस्टमेंट। जैसे आप कोई बैंक की बिल्डिंग बनाते हैं तो फौरन उससे रिटर्न तो नहीं आता, 2-3 साल बनाने में लगते हैं और फिर रिटर्न आने लगते हैं, बट द अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑफ इंटेलेक्ट लॉज एंड योर प्रोडक्ट्स जो आप औरत के ऊपर करेंगे, इसके बेनतहा माशरे के अंदर यही सिर्फ पैसे में रिटर्न नहीं आते, इनटेंजिबल्स बहुत हैं। एज जैसे जैसे औरत अपना मजबूत होती जाएगी वैसे ही घर भी मजबूत होगा, और वैसे ही बच्चों की तरबियत और जो मुस्तकबिल में जो पाकिस्तान बन रहा है उसके अंदर पॉजिटिव इंडिकेटर्स आएंगे। तो लिहाजा मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। मेरी ये बड़ी खुशी की बात है ये कि जिस तरह से आप प्रोग्रेस कर रहे हैं, आप वो सिर्फ वो रास्ते बना रहे हैं जिसके अंदर पाकिस्तान के एटीट्यूडनल एफर्ट्स, जो उलमा के साथ भी हम काम कर रहे हैं, डॉक्टर ये मलिका बुखारी साहिबा बैठी हैं, उलमा के साथ भी हम काम कर रहे हैं, ये जो प्रॉपर्टी का एक्ट है इसकी एक खसूसियत आपके सामने जिक्र कर दूं। दो बातें और कर दूं, एक तो ये कर दूं कि गवर्नर साहब ने मुझे ये बताया था कि जितनी प्रोडक्ट्स औरतों के लिए हैं या जितने फाइनेंसेस मुख्तस किए हैं इतनी औरतें लोन्स स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए ये छोटे लोन्स लेने आई नहीं है। यही चीज़ हमें कामयाब जवान में पता चल रहा है। तो मैं ये समझता हूँ औरतों के एनजीओज, हमारे पार्लियामेंटेरियंस औरतों को गाइड करें। इट इज़ ईजी फॉर मी और समबडी जो पूरा एजुकेटेड है कि बैंक जाए, अब वो मेरे लिए भी ईजी नहीं है, वो इतने सारे फॉर्म दे देंगे, ये भरो ये भरो, ये कमिटमेंट करो, फिजिबिलिटी दो। तो आई थिंक दैट काइंड ऑफ एफर्ट हैज़ टू बी मेड, नॉट बाय द बैंक। बैंक के लिए तो मिस कामिल साहिबा आपने बड़ा अच्छा कहा कि वेलकम करो, इज्जत दो, ताकि वो उसके प्रॉब्लम सॉल्व करो। पहले एक बहुत बड़ी कहानी है कि वो बैंक तो पहुँचे, और अभी भी हमारे पास ये इत्तलात आती हैं कि पुराने रवैये अभी चल ही रहे हैं कि जिसके अंदर इतना उसको वेलकम नहीं किया जाता। मगर आप जब लीडरशिप लेंगी तो उसके बाद वो चीज़ें चेंज होंगी। तो औरत बैंक पहुंच जाए, औरत को बैंक तक ले जाने वाले इदारे भी तो हों, बहुत सारे औरतों के मूवमेंट, वुमेंस मूवमेंट वगैरह की बातें करते हैं, तो वो उनसे भी मेरी दरख्वास्त है। ओ एक और चीज़ है जनाब, ये मेरी बीवी की तरफ से पैगाम आया होगा कि ये वरना मैं तो सोच रहा था कि ये भी आना चाहिए, अब के बाद आपने बहुत बातें कर ली हैं। तो ये पैगाम आया है कि अक्टूबर इज़ अ ब्रेस्ट कैंसर मंथ एंड वी वुड लाइक योर टोटल पार्टिसिपेशन ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस इन ट्राइंग टू प्रिवेंट दिस, कि 100,000 एवरी ईयर वुमेन आर डायग्नोज फॉर ब्रेस्ट कैंसर एंड 50% सर्वाइवल रेट बिकॉज दे कम लेट। सो राइट नाउ वी आर जस्ट प्रोपोगेटिंग द फैक्ट कि भाई अपने आप को सेल्फ डायग्नोज करके कम एट एन अर्ली स्टेज। 50% मॉर्टैलिटी इन पाकिस्तान, हाइस्ट ऑलमोस्ट कम अलॉन्ग विद अदर कंट्रीज इन द हायर एरिया इन द वर्ल्ड, दैट इज़ 2% मॉर्टैलिटी, पाकिस्तान में 50% है बिकॉज वुमेन कम लेट। तो औरतों के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिसके अंदर हम सब मिलकर कितना खूबसूरत माशरा बनाएंगे। लास्ट लेट मी नरेट टू यू कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना की शादी हुई रत्ती जिना से। तो दे वेंट टू अलाहाबाद फॉर अ मुस्लिम लीग कॉन्फ्रेंस। तो शी गॉट डाउन फ्रॉम द कार एंड शी वेंट इन, तो शी वॉज नॉट अलाउड टू गो इन, शी वॉज स्टॉप्ड। वो वापस आए, उन्होंने कहा कि दे डोंट लेट मी गो। तो
तो ही टुक आउट फ्रॉम हिज कोट द इन्विटेशन कार्ड एंड सेड ये ले जाओ तो दे विल हैव टू लेट यू इन. सो देन दे हैड टू लेट हर इन. तो लिहाजा ऑल आर लीडर्स थ्रू आउट हिस्ट्री एंड कायदे आज़म इज़ द बिगेस्ट ऑफ कोर्स इन द रीसेंट हिस्ट्री. ऑफ कोर्स हमारी लीडरशिप तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चलती है. तो सब ने इस बात की कोशिश की है कि वुमेन एम्पावरमेंट. सो यू फॉलोइंग व्हाट इज नीडेड, व्हाट इज़ नेसेसरी एंड व्हाट विल मेक अ बेटर पाकिस्तान. थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन.